हेलो फ्रेंड्स। आज हम इस वीडियो में कुल्डिन टैबलेट के बारे में बात करेंगे, जो कि एक एंटीकोल्ड टैबलेट है। इसको मैनर फॉर्मुलेशन ने बनाया है। इसको कंपोजिशन के बारे में बात करें तो इसमें निमोसलाइट 100 mg रहता है, फिनाइलेफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg और लेवोसिट्रिजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड 5 mg रहता है। इसका यूजेस के बारे में बात करें तो ये कोल्ड में, नासाल कंजेशन, स्नीजिंग और कोल्ड विथ फीवर में यूज किया जाता है। इसका एडल्ट डोज के बारे में बात करें तो सुबह एक गोली ना खाना खाने के बाद और रात को एक गोली खाना खाने के बाद दिया जा सकता है।